क्या आपका फिंगरप्रिंट सेंसर इतना स्लो है कि तब तक आपका दोस्त फोन का पासवर्ड ही देख लेता है? अरे भाई, ये हार्डवेयर की गलती नहीं है, ये आपकी सेटिंग की गलती है। दरअसल जब हम स्क्रीन गार्ड लगाते हैं तो सेंसर को हमारी उंगली की लकीरें साफ नहीं दिखती। वो बेचारा कंफ्यूज हो जाता है। इसको ठीक करने का एक सुपर फास्ट हैक है। सेटिंग्स में जाओ और एक ही उंगली को 2 बार स्कैन करो। पहली बार एकदम सीधा और दूसरी बार थोड़ा साइड से और उंगली पर हल्की सी फूंक मार के, यानी मॉइस्ट करके। अब जैसे ही आप टच करोगे, फोन ऐसे खुलेगा जैसे उसे उधार मांग लिया हो। ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले मोबाइल हैक्स और यू डोंट नो फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।